फ्रेंड्स, क्या आप भी इस तरह के साउंड इफेक्ट अपने वीडियो में लगाना चाहते हो, लेकिन इस तरह का साउंड इफेक्ट आपको मिल नहीं रहा है? तो फ्रेंड्स, चलिए हम आज इसी के बारे में बात करेंगे कि इस तरह के साउंड इफेक्ट मिलते कहाँ हैं और डाउनलोड कैसे करना है। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रजनी। आप देख रहे हैं आरजे टेक्निकल टिप्स। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, हम आ गए हैं अपने फ़ोन के स्क्रीन पर। फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि उस ऐप में क्या क्या साउंड इफ़ेक्ट होता है। आपको मैं उसका एप्लीकेशन का नाम और कहाँ से डाउनलोड करना है मैं आपको ये बता दूंगा। पहले आपको मैं उस एप्लीकेशन के बारे में आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ या कुछ बताना चाहता हूँ कि कैसा कैसा साउंड इफ़ेक्ट मिलता है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत सारा साउंड इफ़ेक्ट मिलता है। जैसे ये देखिए, मैं आपको प्ले करके सुना देता हूँ। जैसे कि फनी मिलता है, यहाँ पे बहुत सारा मिलता है फ्रेंड्स। बहुत, ये देखिए, ये सभी आप ये स्लपिंग का आप किसी को मारते हो तो कैसे स्लपिंग का आवाज आता है ना, वो भी आता है। फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत सारा मिल जाता है आपको। जो भी आपकी वीडियो की रिक्वायरमेंट होगा आपको यहाँ पे सब कुछ मिल जाएगा फ्रेंड्स। आप यहाँ से डाउनलोड करके अपना कहीं भी वीडियो में आप लगा सकता है। ये कैमरा शूटर है, गाड़ी का हॉर्न भी मिल जाएगा आपको। ये इसे आपको बहुत सारा साउंड इफेक्ट मिल जाएगा। आप सिंपली इसको डाउनलोड करके आपका कहीं भी वीडियो पे आप लगा सकते हैं। और फ्रेंड्स, सबसे अच्छा बात ये है कि ये साउंड इफेक्ट पूरे के पूरे कॉपीराइट है। ये आप अगर यूज़ करेंगे तो आपके पास कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा। ये 100% गारंटी है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसको कहाँ से डाउनलोड करना है। फ्रेंड्स, कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ डाउनलोड करना है और ओपन करना है। आपको ये साउंड इफेक्ट आपको डाउनलोड करना है, उतना ही, दूसरा कुछ भी नहीं है। साइन अप भी नहीं करना है, आपको कुछ भी नहीं करना है। अब सबसे पहले प्ले स्टोर ओपन कर लीजिए और प्ले स्टोर पे जाके आपको सर्च करना है NIGERIA नाइगेरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट। ये देखिए, सबसे पहले जो आ रहा है उसी को आपको डाउनलोड करना है। मैं डाउनलोड किया हुआ है इसलिए ओपन आ रहा है। आप जैसे ओपन करेंगे सीधा ऐसे ही आ जाएंगे। आपको साइन अप भी नहीं करना है, कुछ भी सेटिंग भी नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है। यहाँ से आप सीधा ये डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करके सीधा अपने वीडियो या ऑडियो पे कहीं भी आप लगा सकते हैं। बिल्कुल कॉपीराइट फ्री है फ्रेंड्स, आप आसानी से इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इतना ही था फ्रेंड्स, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। बहुत ही अच्छे और हेल्पफुल ऐप्स है। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आने वाले वीडियो सबसे पहले आपको मिले। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।